हरे भरे मैदान में जहाँ रंग बिरंगे फूल मुस्कुराते थे और तितलियां हवा में नाचती थीं, वहाँ एक प्यासी सी छोटी सफेद खरगोश रहती थी। उसका नाम था रूमी। रूमी के गोल गोल भूरे आंखें थीं, लंबे गुलाबी कान थे और उसका दिल बहुत ही दयालु था। रूमी का घर एक बड़े ओक के पेड़ के नीचे था। वो बहुत आरामदायक बिल थी, जिसमें रुई जैसे फाहे और मुलायम घास बिछी हुई थी। लेकिन रूमी को अपने घर से भी ज्यादा पसंद थी उसकी सबसे प्यारी दोस्त टीकी, एक छोटी सी पीली चिड़िया जिसकी आवाज बहुत मीठी थी और पंख सूरज की किरणों जैसे चमकते थे। हर दिन रूमी और टीकी साथ खेलते थे। कभी वो मैदान में दौड़ लगाते, कभी पेड़ों के पीछे छुपम छुपाई खेलते, तो कभी जमीन पर लेटकर बादलों की आकृतियां देखते और कहानियां सुनाते। एक सुबह जब सूरज हल्के हल्के चमक रहा था और हवाओं में ठंडक थी, रूमी ने खुशी से कहा, चलो आज हम छुपन छुपाई खेलते हैं। ठीक है। टीकी चहक उठी। तुम गिनो, मैं छुपती हूँ। रूमी ने आंखें बंद करके गिनती शुरू की। 1 2 3। टीकी उड़ी और एक सुंदर तितली के पीछे पीछे उड़ते हुए मैदान के बाहर जंगल की ओर निकल गई। उसे यह ध्यान ही नहीं रहा कि वह कितनी दूर चली आई है। तभी अचानक चक, टीकी का पंख एक कांटेदार झाड़ी में फंस गया। वह डर गई और मदद के लिए चहचहाने लगी। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन कांटे बहुत तीखे थे और उसका पंख उलझ गया था। वह बाहर नहीं निकल पा रही थी। इधर रूमी ने 20 तक गिनती पूरी कर ली थी, पर टीकी कहीं नहीं दिखी। वह चारों ओर देखने लगी, पेड़ों के पीछे, झाड़ियों में, हर जगह। टीकी, तुम कहाँ हो? वह पुकारती रही, लेकिन मैदान में सन्नाटा था। तभी रूमी ने ध्यान से सुना। जंगल की तरफ से एक धीमी सी आवाज आई, मदद, रूमी। रूमी की कान खड़े हो गए। वह एक पल भी नहीं रुकी और सीधे जंगल की ओर भागी। जंगल में अंधेरा था, पेड़ ऊंचे और पास पास खड़े थे। अजीब सी आवाजें आ रही थीं, पत्तों की सरसराहट, टहनियों की चरमराहट। लेकिन रूमी को डर नहीं लगा। उसके मन में बस एक ही बात थी, टीकी को बचाना है। कुछ ही देर में रूमी को झाड़ियों में फंसी एक पीली सी झलक दिखाई दी। टीकी, वह चिल्लाई और झाड़ी के पास पहुंची। टीकी की आंखों में आंसू थे। मैं फंस गई हूँ, रूमी। मेरा पंख भी दर्द कर रहा है। चिंता मत करो, रूमी ने कहा और बहुत ही धीरे धीरे अपने छोटे छोटे दांतों से कांटों को काटना शुरू किया। कभी कभी कांटा उसके पंजों में चुभ जाता, पर रूमी नहीं रुकी। उसने बहुत धैर्य और प्यार से एक एक कांटे को काटा और आखिरकार टीकी को आजाद कर दिया। टीकी ने पंख फड़फड़ाने की कोशिश की, लेकिन वह उड़ नहीं पाई। तुम उड़ नहीं सकती, रूमी ने कहा। कोई बात नहीं, मैं तुम्हें अपनी पीठ पर बिठाकर ले चलती हूँ। टीकी ने रूमी की पीठ पर चढ़कर अपना सिर उसके कंधे पर टिका दिया। रूमी बहुत धीरे धीरे झाड़ियों से बचते हुए जंगल से बाहर निकली और अपने प्यारे मैदान की ओर लौट आई। वह टीकी को अपने पेड़ के नीचे ले गई और घास से एक नरम सा बिस्तर बनाया। रूमी ने उसे जामुन, पानी और फूलों की चाय दी। वह दिन रात उसके साथ रही, कहानियां सुनाई, गाने गाए और उसे हंसाने की कोशिश की। धीरे धीरे टीकी का पंख ठीक होने लगा। कुछ दिनों बाद एक सुंदर सुबह टीकी ने अपने पंख फड़फड़ाए, एक बार, फिर 2 बार, और फिर हवा में उड़ने लगी। वह खुशी से चहकी और रूमी के चारों ओर उड़ती हुई बोली, मैं उड़ रही हूँ, रूमी। तुमने मेरी जान बचाई। रूमी मुस्कुराई और उसकी नाक हिली। दोस्त वही होता है जो मुश्किल में साथ दे। हम हमेशा एक दूसरे के लिए हैं। उस दिन के बाद से रूमी और टीकी पहले से भी अच्छे दोस्त बन गए। वे अब भी खेलते और हंसते थे, लेकिन अब वे हमेशा साथ रहते, यह याद रखते हुए कि सच्ची दोस्ती में साहस और प्यार कितना जरूरी होता है। कहानी से सीख, मॉरल ऑफ द स्टोरी, सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किल समय में साथ दे। साहस और सच्ची मित्रता से हर मुसीबत को पार किया जा सकता है।